प्रिंस जी आपकी फरमाइश पर बहुत ही प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी सुनना है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए सुनाते हैं। प्रिंस जी आप कहाँ हैं, क्या खा रहे हैं, चना खा रहे हैं क्या? चना भी खाना चाहिए लेकिन पहले फ़ोन उठा लीजिए, बात कर लीजिए। बहुत ही ज़रूरी कॉल आया है आपके मोबाइल नंबर पर। प्रिंस जी, मिस्टर प्रिंस जी, प्रीति ने आपको याद किया है, कृपया फ़ोन उठाकर बात कर लें। प्रीति जी ने आपको फ़ोन किया है, प्रिंस जी आप चना खा रहे हैं तो छोड़ दें, पहले फ़ोन उठा लें, नहीं तो प्रीति नाराज़ हो जाएगी। प्लीज़ पिक अप द फ़ोन।